अरे यार, बजट नहीं है, लेकिन ये दो क्यूटीज। मिलिए मेरे दो प्यारे दोस्त रिंकू और पिंकू से। कभी बस शांति से बैठते हैं और कभी देखो मेरा एक नंबर का गाना सुनाते हैं। कभी कभी तो लगता है ये मेरी सारी बातें समझते हैं, इनकी अपनी ही दुनिया है। एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते, इतने क्लोज हैं। इनको देख के मेरी सारी थकान गायब हो जाती है। बस यही है इनकी सिंपल सी प्यारी लाइफ, दिल जीत लेते हैं।